नमस्कार, प्रणाम आप सभी को। अभी हम आए हुए हैं बांके बाजार प्रखंड के बेला गांव के नज़दीक एक पहाड़ के पास, जहां एक प्राकृतिक झरना है। आप देख सकते हैं, बहुत ही मनोरम दृश्य है यहाँ का। यहाँ की प्राकृतिक छटा हर किसी का मन मोह लेती है। अगर आप भी आना चाहते हैं, इस प्रकृति की मनोरम छटा का आनंद लेना चाहते हैं, तो आप भी ज़रूर आएं और इस झरने का आनंद लें।